दोस्तों, मैं हूँ चंद्रकांत यादव और आज हम बनाएंगे उड़ता हुआ एक कबूतर का चित्र। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो कबूतर एक पालतू पक्षी है। यह मोटे शरीर, छोटी गर्दन और छोटी और पतली चोंच वाले पक्षी होते हैं, जिनका पूरा शरीर परों से ढका हुआ होता है। इसकी लगभग 340 जातियाँ पाई जाती है। भारत में यह सफ़ेद और स्लेटी रंग के होते हैं। यह पक्षी पुराने ज़माने में एक जगह से दूसरी जगह चिट्ठियाँ पहुँचाने के काम आते थे। ये चित्र बनकर तैयार है।